हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत। तो गाइस, अगर आपने हमें फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लीजिए। हम आज आपके लिए बड़ी इंपॉर्टेंट सी वीडियो लेके आए हैं। हमारे पास गाड़ी है ये एक्सलाई, तो इसमें बहुत ज़्यादा मिसिंग थी। जैसे ही हम इसको मिसिंग को भी चेक करते हैं, साथ आपके साथ भी वीडियो को शेयर करेंगे। हम साथ ये भी चेक करते हैं गाड़ी में मिसिंग क्यों है। स्टार्ट करें जी गाड़ी। ठीक है गाइस, जैसे ये हमने देखा ये प्लग काम कर रहा है। ठीक है, तो ये प्लग काम नहीं कर रहा। ठीक है, ठीक है, ये वाला पिस्टन भी काम नहीं कर रहा। ठीक है, ये काम कर रहे हैं। हमारी गाड़ी के ये वाला प्लग 1 नंबर और 4 नंबर गाइस प्लग दोनों पिस्टन काम कर रहे हैं। हमारे ये 2 पिस्टन जो है ना काम नहीं कर रहे। ये प्लग इसमें ये देखें, करंट भी गाड़ी में आ रहा है, कोयलों में आ रहा है, इंजेक्टरों में भी आ रहा है। ठीक है, करंट क्लियर है। ठीक है, ये 2 पिस्टन काम नहीं कर रहे। अभी हम उनको गेज लगा के इनका पिस्टन का प्रेशर भी चेक करते हैं, वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। हमने ये प्रेशर गेज लगा दिया। हम यहाँ पिस्टन का प्रेशर चेक करते हैं। हमारे कलर जी, तो भाई जैसे आप देख रहे हैं कि पिस्टन का प्रेशर बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, तो ये दोनों के कोयल्स काम नहीं कर रही। ठीक है, 2 पिस्टन काम नहीं कर रहे। हमारी इस गाड़ी का गैसकेट क्रॉस हो गया। ठीक है ना, अभी हम इसका हेड खोलेंगे, वो भी वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे। तब तक अपना और अपनी गाड़ियों का ख्याल रखिए। गुड बाय, पाकिस्तान जिंदाबाद।